राधे राधे। इसी मथुरा नगरी में भगवान कन्हैया का जन्म हुआ। जिस समय कंस का आतंक फैल गया, वसुदेव देव की जेल के अंदर है। जब देव की मां के 6 बेटा मार दिए कंस ने, सामने में बलराम जी आए और 8वें गर्भ में भगवान कन्हैया स्वयं आए हैं। सुनिएगा, मेरा गीत भी यहीं से है। भैया राजू भैया ध्यान दे। मानव का रूप आकर प्रभु जब धरा है, भगवान कन्हैया मानव बनकर के आए धरती पर, तो हुआ क्या? क्या हुआ? विप्रधेन सुर संग, विप्रधेन सुर संग खुश हुई धरा। ब्राह्मण भी खुश हो गए, देवता भी खुश हुए और ये पृथ्वी मैया भी खुश हो गई। लेकिन अब इसमें एक चल रहा है, विप्रधेन सुर संग खुश हुई धरा है। भैया भैया, अरे बातें साथ न छिपती, साथ बातें छिपती नहीं कभी। कौन कौन बातें साथ न छिपती, ये जाने सकल जहां, और खैर खून खांसी खुशी पैर पीत मदपान। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये 7 बातें ऐसी हैं जो छुपाए से छुपती नहीं है। पढ़ाई लिखाई का मामला है। दोबारा बताएं। अरे बातें साथ न छुपती, ये जाने सकल जहान, और खैर खून खांसी खुशी और पैर पीत
साथ बातें कभी छुपाए से छुपती नहीं है, इतना भी छुपा के देख लेना, मत बात कर लेना, अपने आप आदमी जान लेगा। हाँ। आइए इसमें से एक कम कर दीजिए, 6 में से एक कम किया, 7 में से एक कम किया तो बचे 6। अब सुनिएगा, जिस समय भोजराज कंस भगवान कन्हैया को गोकुल में पहुंचा दिया, वसुदेव जी ने उधर से कन्या को लेके आए। अब कन्या को छीन लिया कंस ने और अपने बहन बहनों को घूर घूर के देख रहा है। जब कन्या ने बता दिया कि तेरा मारने वाला गोकुल में पहुंच गया, अब घूर घूर के देख रहा है। घूर निगाहें अपनी और इसमें घूर निगाहें अपनी उन पर है ताने, बहन बहनोई को मारता है ताने। ऐसे ताने वाला है, कैसे सुदेव जी कह रहे हैं, ए भोजराज कंस, छह बातें कर विधि के, पहले 7 अब 6 बातें कर विधि के, ये जाने सकल जहां। 6 बातें परमात्मा के हाथ में है, वरना सब इंसान के हाथ में है। वो कौन कौन सी है? अरे 6 बातें कर विधि के, ये जाने सकल जहां। जीवन मरण और यश यश श्री हानि लाभ जीवन मरण यश अपयश विधि, ये परमात्मा के हाथ में, वरना सब इंसान के हाथ में। अब इसमें से एक और कम कर दीजिए, 5 बचे। आइए 5 कहाँ क्या है? भगवान कन्हैया ने छूट रहे हैं गीत से, इतना ध्यान रखना। जब धराधाम पर आ गए, पापियों का उद्धार कर दिया, तो हुआ क्या? धरा से सभी ने जाना, कंस दुराचारी को बड़ा जग से जाना।
निकाल दिया। धरा से मिटाया दीपक पाप सब जंजाला, कंस दुराचारी को बड़ा जग से जाना, नहीं जाना पड़ा। कंस दुराचारी को बड़ा जग से जाना। जब जग